मशीन को चला रहे हैं ना, ये मशीन बहुत आवाज कर रही है और इन आवाजों की वजह से लोग बड़े परेशान होते हैं, क्योंकि इन आवाजों से लोगों को डर होता है कि पुर्जा तो नहीं टूट जाएगा मशीन के। तो वाकई अगर केयर नहीं की जाए तो मशीन के पुर्जे में टूट फूट का शिकार हो सकते हैं। ये आवाजें कहाँ से आती है, किस तरह इनको हल करना है, मैं आपको 1 मिनट में बता देता हूँ। मशीन की आवाजों से बड़े परेशान है और इसके अलावा आपकी मशीन में कोई दूसरा फॉल्ट हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, मैं आपके लिए इंशाल्लाह जरूर वीडियो बनाऊंगा। जैसे कमेंट आया हुआ है मशीन आवाज बहुत देती है। देखिए आपकी मशीन आवाज क्यों देती है, क्या वजह होती है, मैं आपको बताता हूँ। देखिए अब आप मशीन के नीचे फोकस करें, ये पुर्जा आपको हिलता हुआ नजर आ, ये देखिए आप, ये हिल रहा है, ये देखिएगा आप, ये देख रहे हैं आप पार्ट्स, ये देखें चाल नजर आ रही है आपको। जब मशीन को चला रहे होते हैं ना, चल के मशीन में ऑयलिंग नहीं होती है, पुर्जे देखेंगे लूज हो जाते हैं, कट जाते हैं। तो इनके लिए क्या करना होता है, इनके लिए कुछ भी नहीं करना होता, इनमें एडजस्टमेंट दी हुई होती है। ये जो नट दिए हुए होते हैं ना, ये नट, इन नट को थोड़ा सा लूज करना है आपने, ये देखिए इनको लूज किया हमने। ये जो स्क्रू दिया हुआ है, इस स्क्रू को अपने हस्बे जरूरत टाइट करना है, हस्बे जरूरत, ज्यादा ओवर टाइट नहीं करना वरना ये जाम हो जाएगा, इतना कि ये चाल खत्म हो जाए। ये देखिए अब ये चाल खत्म हो गई, इसको संतर कहलाता है, ये संतर मशीन का। इसको यहाँ से जो हम इधर से देखें, ये बिल्कुल इधर टाइट कर देते हैं, चला के देखते हैं, ये देखें ये स्मूथ चल रही है, चाल खत्म हो गई। अब ये वाला जो है यहाँ पे जो चाल है, ये देखें आप, ये चाल नजर आ रही है आपको, इसके लिए भी इस स्क्रू को हमने लूज किया, ये नट को हस्बे जरूरत हमने इसको टाइट करना है। ये देखें आप, ओवर टाइट नहीं करना वरना ये दांत की राड है, ये भी जाम हो सकती है। और इसको हल्का सा हमने इधर से टाइट किया और ये देखें ये रेंज पाने से, ये चाबी की मदद से इसको हमने इधर टाइट कर देना। ये देखें आप, पहले ये मशीन आपकी बहुत आवाजें कर रही थी, साउंड बहुत ज्यादा था, अब ये मशीन माशाल्लाह से बेआवाज हो चुकी है। जो आवाजों का मसला था ना, वो माशाल्लाह से आपका हल हो चुका है।